राधे राधे। आज करेंगे खराटों की बात। बहुत परेशान कर देते हैं कोई लोग, बहुत परेशान सोए सोए। तो क्या आप भी उनमें से एक हो? तो क्या करें बताओ, खराटा ना आए, दूसरा भी परेशान ना हो, ठीक है। इसके लिए आपने करने हैं 2 अभ्यास। देखो क्या करना है बताओ जी। इसकी प्रैक्टिस करनी है हमने कम से कम 20 बार रोज डेली रूटीन में, ठीक है। क्या करना है, क्या जितनी जीभ है उतनी लंबी ना बाहर निकालो, फिर अंदर करो, बाहर निकालो अंदर करो। और दूसरा अभ्यास देखो, मुंह फुलाओ, मुंह फुलाओ, फिर आंखों आंखों की भी एक्सरसाइज करना, पूरे फेस की भी। पता है इसमें आंखों की भी एक्सरसाइज हो जाती है, देखना। ये हमारे पूरे मुंह फुला के ना ये खींच जा रहे हैं। और तीसरा देखो, ये जो अंगूठे के बाद की उंगलियां है ना, ऐसे ऐसे मसाज करो नाक के साइडों में। इसको भी कितना करना है, 20 बार। फिर 10 बार लंबी सांस लेके लंबी छोड़नी है। इन सब अभ्यास को ना अपने डेली रूटीन में करना है सुबह शाम, तो आपको खराटों से छुटकारा पाओगे, ठीक है। और दूसरे को भी बताओ जो नहीं सोने देते हैं बगल में, ठीक है। करना फर्स्ट से एक बार और बताओ। फर्स्ट स्टेप, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ,